डॉल हाउस को अनबॉक्स करने वाले हैं। तो आज जो है हम डॉल हाउस को, अफरा का जो है डॉल हाउस हम ख़रीद के लेके आए हैं और इसको अनबॉक्स करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको खोलेंगे, उसके बाद इसके अंदर से जो है ये बॉक्स निकलेगा। तो अफरा इसको कैसे अनबॉक्स किया जाए, यहाँ से, ठीक है। तो इसको जो है चाकू से पहले हम लोग काटेंगे, काटने के बाद जो है यहाँ हम लोग अनबॉक्स करेंगे। अनबॉक्स करने के बाद देखते हैं अंदर है क्या। तो उसके बाद जो है ये निकालें, उसके बाद ये सारी चीज़ें अंदर है। तो ये फर्नीचर का सामान है, ये विंडो है, ये फ्रिज है, कबाड़ है और ये बहुत सारी चीज़ें हैं, टेबल है, चेयर है। तो इनको अनबॉक्स किया जाएगा और यहाँ पर जो है पूरा डायग्राम बताया गया है। इस तरह से हम अनबॉक्स करेंगे और उसके हमने डॉल हाउस को अनबॉक्स करने के बाद असेंबल कर लिया। ये है डॉल हाउस का टेंट हाउस। अब मैं इसको अनबॉक्स करूँगी। अब मैं डॉल हाउस का टेंट हाउस अनबॉक्स करने जा रही हूँ। अब हम अनबॉक्स कर रहे हैं। हमारा टेंट हाउस रेडी है। अब हम आपको अंदर का टेंट हाउस दिखाएंगे। यहाँ पे डॉल हाउस भी है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस इतनी ही। फिर कभी नए वीडियो के साथ आऊंगी। हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें, बेल बजाना ना भूलें।